हमारे पास जो एसी मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 22,500 रुपए का। 22,500 रुपए का एसी। बिल्कुल, कूलर से भी कम बिजली का खर्चा है इसका। अच्छा, कूलर से भी कम जी, मतलब पौना टन मिल जाएगा, हाफ टन मिल जाएगा और 1 टन का स्टॉक मिल जाएगा। 1 टन का। इसके अलावा जगह से आपको ठंडी हवाएं आएंगी, फ्रंट से खूबसूरत भी लगता है। और ये वाला पाइप आपने अपने रूम से खिड़की से बाहर निकाल देना है तो गर्म हवा इस पाइप के ज़रिए बाहर जाती रहेगी। स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं आप, टाइमर लगा सकते हैं आप, और स्लीप मोड इसके ऊपर लगा सकते हैं, पावर ऑन ऑफ, और सारा ऑप्शन इसके ऊपर ही मौजूद है। वाला मॉडल देख लें, ये लेटेस्ट मॉडल में फ्रेश कूल के साथ है। जो गर्मी के साथ अगर आप इसको फ्रेश कूल पे लगाते हैं तो इसकी कूलिंग डबल हो जाती है। हमारे पास हीट एंड कूल वाला मॉडल है, वो भी मिल जाएगा आपको। इसमें 110 वाले भी मिल जाएंगे यूज के अंदर। हाँ जी, और ये इसमें हमारे पास 220 वाला कन्वर्टर मिल जाएगा। प्रॉपर इन्वर्टर में, फ्रेश कूल में, और इसमें आपको रिमोट भी इसका साथ मिलेगा। इसकी प्रॉपर एसेसरीज जो है वो इसके साथ मिलेगी। बुक से आप उतार के खुद ब खुद इसको जो है ना, इसका फिल्टर आराम से साफ़ कर सकते हैं। बाहर से कारीगर बुलाने की और वो पैसे भरने की भी आपको ज़रूरत नहीं है। डिफरेंट साइज़ हैं, डिफरेंट मॉडल हैं। तो ये हमारे पास मीडियम साइज़ है। इसके अलावा ये जो है ये भी मीडियम साइज़ है। तो इसमें हमारे पास डिफरेंट कलर मिल जाते हैं। डिलीवरी चार्जेस एडवांस लेते हैं, उसके अलावा जो है ये आप घर बैठे मंगवा सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, AHK इन्फॉर्मेशन टीवी के साथ मैं हूँ आपका होस्ट अली हैदर। नाजरीन, इस वक्त मैं लाहौर सिटी में जोर टाउन के एरिया में मौजूद हूँ और एक ऐसे होलसेलर से आपकी मुलाकात करवाने जा रहा हूँ जहाँ से मुनासिब रेट्स के ऊपर आपको विंडो, पोर्टेबल, नए और यूज़ में एसी मिलने जा रहे हैं। इन्वर्टर एसी आपको मिलने जा रहे हैं। 12 महीने चलने वाले एसी आपको मिलने जा रहे हैं। मतलब कि सर्दियों में भी इस्तेमाल करें, गर्मियों में भी इस्तेमाल करें। और इस तरह के खूबसूरत तरीन मॉडल भी आपको जनाब यहाँ से मिलने जा रहे हैं। स्काई वुड ब्रांड है। इसमें आपको अगर चाहिए विंडो एसी डब्बा पैक, तो डब्बा पैक एसी आपको मार्केट में सबसे सस्ते रेट के ऊपर यहाँ से मिल जाएगा। इस्तेमाल शुदा लेना चाहते हैं पौना टन में, हाफ टन में, 1 टन में, वो भी आपको मिल जाएगा। हमारे साथ यहाँ के ओनर जाहिद भाई मौजूद हैं। इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और आपको मालूमात से आगाह करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम। जाहिद भाई कैसे हैं? तब से ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले मेरे ख्याल में यूज़ से ही करें स्टार्ट। जी, यूज़ से शुरू करते हैं। कम कीमत में आ जाते हैं। हाँ जी। महंगाई से जो परेशान है उनको फ़ायदा हो जाता है। बिल्कुल ऐसे ही है। सबसे पहले आगाज़ करते हैं, ये इसकी कूलिंग कैपेसिटी कितनी है? अली भाई, ये 5000 BTU का है और ये 10 बाय 10 के रूम साइज के लिए परफेक्ट है। मतलब कि ये हाफ टन में है। हाफ टन में। इसकी कंडीशन बड़ी साफ लग रही है। ये हमारे पास लेटेस्ट मॉडल में है, आधे टन का। ये पहली दफ़ा आया है हमारे पास। 2024-25 के मॉडल हैं। बिल्कुल जिस तरह न्यू की कंडीशन होती है सेम इस तरह इनकी कंडीशन है। ठीक है। और यहाँ से इसने हवा करनी होती है और यहाँ से इसकी कूलिंग आती है। और बिजली जो है वो भी निहायत ही कम लेता है। कितनी को? कूलर से भी कम बिजली का खर्चा है इसका। अच्छा, जी, कूलर से भी कम? जी। मतलब कि वो लोग जो परेशान होते हैं कि बिजली के बिल बहुत आते हैं एसी की वजह से, जी, उनको परेशान होने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है। अब कीमत की तरफ आते हैं ना। सबसे मेन मसला तो आजकल पैसे जोड़ने का। अली भाई, कूलर आपको पता है, कूलर जो है वो 50-50 हज़ार, 80-80 हज़ार रुपए के कूलर भी हैं। हाँ। जो अच्छी क्वालिटी के हैं। हाँ। ठीक है। 30-35 हज़ार के आम सेल हो रहे हैं। 30-35 हज़ार का तो आम कूलर मिल जाता है। 25 हज़ार का भी लगा लें आप। मगर हमारे पास जो एसी मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 22,500 रुपए का। 22,500 रुपए का एसी? बिल्कुल एसी ही होगा? जी, एसी ही होगा। पक्की बात है? ऐसे ही है। ठीक। इसमें हमारे पास डिफरेंट वैरायटी है, डिफरेंट मॉडल है। इसमें हमारे पास ये देख लें, इस तरह ये वाले मॉडल पड़े हुए हैं। 22,500 रुपए रेट है मैनुअल में। ठीक है। इसके बाद फिर ये लेटेस्ट मॉडल में जो है ये 29,500 रुपए का है। इसमें आप डिजिटल टच पैनल वाला लेते हैं, इस तरह ये हमारे पास पड़ा हुआ है, तो ये आपको मिल जाएगा 32,500 रुपए का। 32। ये जितना भी स्टॉक है सारा 110 वोल्ट पे चलता है। इसके साथ ये सप्लाई लगती है जो 220 को 110 वोल्ट पे कन्वर्ट करती है। ये सप्लाई इसके साथ लगानी ये भी एक, इससे भी पता चलता है कि 110 के अंदर है तो ये बाहर की लाट ही है। जी बिल्कुल, क्योंकि जापान, थाईलैंड, इन ममालिक में 110 बिजली होती है। जी, बाहर के जितने भी ममालिक हैं सब में जो है 110 वोल्ट बिजली इस्तेमाल होती है। अच्छा, ये इस तरह के पोर्टेबल, ये तो नए हैं ना मेरे ख्याल में? जी, ये ब्रांड न्यू में हमारे पास। इसमें हमारे पास यूज में भी स्टॉक है। इसमें यूज में भी स्टॉक है। पौना टन भी है, हाफ टन भी है और पूरा 1 टन भी मौजूद है। वो भी आपको दिखाएंगे। सर इस तरफ आए, ये कौन से पड़े हुए हैं ऐसे? अली भाई, ये हमारे पास यूज में स्टॉक पड़ा हुआ है। वही जो आपको पहले मैंने दिखाया है। इसमें हमारे पास पौना टन मिल जाएगा, हाफ टन मिल जाएगा
और 1 टन का स्टॉक मिल जाएगा। 1 टन का इसके अलावा इसमें हमारे पास लेटेस्ट मॉडल भी पड़े हुए हैं इसके 1 टन के। इसमें अगर हीट एंड कूल वाला मॉडल चाहिए वो भी मिल जाएगा, 12 महीने चलने वाला जी। ये हमारे पास माइडिया कंपनी के इन्वर्टर विंडो एसी हैं, जिसमें हमारे पास आपको डिफरेंट वैरायटी मिल जाती है। इसमें हमारे पास ये वाला मॉडल देख लें, ये लेटेस्ट मॉडल में फ्रेश कूल के साथ है, जो गर्मी के साथ अगर आप इसको फ्रेश कूल पे लगाते हैं तो इसकी कूलिंग डबल हो जाती है। कूलिंग जितनी ज्यादा गर्मी होगी उतनी ज्यादा ये ठंडक पैदा करेगा। जी बिल्कुल। और ये जो है ना प्रॉपर इन्वर्टर में है, और बिजली जो है वो भी निहायत कम लेते हैं। अच्छा, कितनी की? स्टार्टिंग में ये लेंगे तकरीबन जो है 5.5 एम्पेयर तक, बाद में जो है ये 2.5 एम्पेयर तक आ जाएंगे। 2.5 एम्पेयर तक ये चलते रहेंगे। 12x12 12x14 के रूम साइज के लिए बिल्कुल जो है। और ये 1 टन का स्टॉक है? ये 1 टन का स्टॉक है। इसकी प्राइस क्या चल रही है? इसकी प्राइस हमारे पास चल रही है इस वक्त 55,000 60,000। 55,000 60,000 कंडीशन वाइज जी। और इसमें हमारे पास और भी मॉडल है, जिस तरह ये मॉडल पड़ा हुआ है, ये 50,000 रुपए का मिल जाएगा। ये नीचे मॉडल पड़ा हुआ है, ये हमारे पास आपको 45,000 का मिल जाएगा, और इसमें हीट एंड कूल वाला भी मिल जाएगा। अच्छा, ये हमारे पास हीट एंड कूल वाला मॉडल है, जिसमें आपको डिफरेंट, बाकी जो है बिजली के सेम है, सिर्फ इसमें हीट एंड कूल का फंक्शन है। तो ये मिल जाएगा आपको 70,000 रुपए का। 70,000 रुपये। जनाब नए की तरफ आए ना, हर कोई भाई ये नहीं सोचता कि मैंने कम पैसे लगाने हैं। कुछ लोग होते हैं जो कहते हैं कि भाई मैंने तो चीज़ लेनी ही नहीं है, मैंने यूज़ में लेनी नहीं है। अली भाई जो ब्रांड न्यू है ना, उसका रेट भी हमने बहुत ही रीजनेबल रखा हुआ है। मार्केट से जो आप बेशक कहीं से मर्जी पता कर लें रेट, मगर जो हमारे पास रेट होगा वो मार्केट से तकरीबन जो है 15 से 20,000 रुपये रेट कम होगा। ये पौना टन है 1 टन है? ये हमारे पास ये जो ओपन किया हुआ है ये 1 टन का है। और ये दूसरा इन्वर्टर है? प्रॉपर इन्वर्टर में, फ्रेश कूल में है, और इसमें आपको रिमोट भी इसका साथ मिलेगा। इसकी प्रॉपर एक्सेसरीज जो है वो इसके साथ मिलेगी। बुकलेट जो है ये इसकी बुकलेट है, इसके मुकम्मल फिटिंग का बताया हुआ है। और ये इसका रिमोट है, रिमोट से भी आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें वाईफाई का ऑप्शन दिया हुआ है, मोबाइल से कहीं से भी बैठ के कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक। और ये इसका स्टैंड है, ये स्टैंड इसके साथ आपको मिलता है। बैठ से आपको कोई स्टैंड बनवाने की जरूरत नहीं है, और हैवी क्वालिटी का स्टैंड है, खराब होने वाली चीज कंपनी की तरफ से ही आता है? जी, कंपनी की तरफ से। अच्छा, और ये कितने का है नया वाला? नया हमारे पास इसमें अगर 8,000 BTU वाला लेते हैं 80,000 रुपए का है। अगर 10,000 BTU वाला लेते हैं तो वो मिलेगा 85,000 रुपए का। 5,000 रुपए का फर्क है जी, पौने और 1 टन के अंदर। अच्छा जी, इधर आ जाए, ये भी नया है? ये हमारे पास विंड मिल में स्टॉक पड़ा हुआ है। इसमें हमारे पास पौना टन है, 6,000 BTU में, 8,000 BTU और 10,000 BTU में। जो इसमें 6,000 BTU वाला है वो मिल जाएगा 50,000 रुपए का, 8,000 BTU वाला मिल जाएगा 65,000 का, और 10,000 BTU वाला मिल जाएगा 75,000 रुपए। 75,000। इसमें जो है ना ये तीनों साइडों से हवा आती है, ऊपर भी हवा आती है, साइडों पे भी हवा आती है। और ये इसको भी आप मोबाइल से भी कंट्रोल कर सकते हैं और टच पैनल से भी ऑपरेट कर सकते हैं। इसको इस तरह से आप उतार के खुद ब खुद इसको जो है ना, इसका फ़िल्टर आराम से साफ़ कर सकते हैं। बाहर से कारीगर बुलाने की और वो पैसे भरने की भी आपको ज़रूरत नहीं है। आगे आएँ, आगे चल के आपको जो है ना वो पोर्टेबल की वैरायटी दिखाते हैं। अच्छा, पोर्टेबल की व्यूअर्स वैरायटी, सबसे पहले तो ये बिल्कुल न्यू है। न्यू के बारे में आपको बताते हैं, और अगर आप न्यू नहीं लेना चाहते, आप ज़्यादा पैसे नहीं लगाना चाह रहे, आप चाहते हैं कि हमें यूज़ में भी मिल जाए, तो वो भी आपको मिल जाएंगे। इसमें भी डिफरेंट ब्रांड भी हैं, डिफरेंट कूलिंग कैपेसिटी के साथ भी हैं। अच्छा, ये इन्वर्टर मॉडल है? जी, ये बिल्कुल इन्वर्टर मॉडल में है, मतलब कि गर्मियाँ सर्दियाँ दोनों काम देगा? जी बिल्कुल। ठीक है। और इसके ऊपर व्यूअर्स आएँ, यहाँ पर आपको टेम्परेचर शो होगा, बाकी इसकी ये सारी डिटेल्स आ जाती हैं। टच के साथ आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं। इस जगह से आपको ठंडी हवाएं आएंगी, फ्रंट से खूबसूरत भी लगता है। और ये वाला पाइप आपने अपने रूम से, खिड़की से बाहर निकाल देना है, तो गर्म हवा इस पाइप के ज़रिए बाहर जाती रहेगी। जनाब सबसे पहले नए का ही आज बताएं कि इसका रेट क्या है? अली भाई, इसमें हमारे पास डिफरेंट मॉडल है। इसमें हमारे पास जो है ना 1,10,000 से रेट स्टार्ट हो रहे हैं। और ये वाला अगर मॉडल लेते हैं तो ये मिल जाएगा 1,25,000 रुपये का। हीट एंड कूल में इसमें एक और मॉडल है हमारे पास, वो आपको मिल जाएगा 1,28,000 रुपये का। 1,28,000 रुपये का। इस तरफ आ जाएँ, इस्तेमाल शुदा की तरफ। जनाब इस्तेमाल शुदा की ये पौना टन में है जी? ये हाफ टन में है? ये पौना टन में। पौना टन में है। और ये भी वैसे टच के साथ हम अपना कंट्रोल कर सकते हैं सारा कुछ? जी बिल्कुल। ठीक है। इसमें स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं आप, टाइमर लगा सकते हैं आप, और स्लीप मूड इसके ऊपर लगा सकते हैं, पावर ऑन ऑफ, और सारा ऑप्शन इसके ऊपर ही मौजूद है। यहाँ से ठंडी हवा आएंगी, बैक साइड से इसका पाइप निकलेगा जो कि गर्म हवा बाहर फेंकेगा। इनका आउटडोर नहीं होता, इनकी फिटिंग नहीं करवानी पड़ती, सिर्फ लेके जाएं और जाके प्लग इन करें और ठंडी हवाएं लेना शुरू कर दें। कितने में ये वाला जनाब?
अली भाई ये मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 40,000 रुपये का। 40,000 रुपए के अंदर ये वाला मॉडल है। अच्छा, ये इससे अलग पड़ा हुआ, डिफरेंट लग रहा है। ये भी इसमें सेम इसमें ये सारा जो है ना ये पौना टन पड़ा हुआ है। पौना टन ही पड़ा। प्राइस भी सेम है जी, प्राइस कितने का बताया ये? 40,000। 40,000 रुपए का। आगे आ जाए, ये कौन सा स्टॉक है? इसमें हमारे पास ये 1.25 टन 13,500 BTU में है और ये हमारे पास 1 टन पड़ा हुआ है 12,000 BTU में। 12,000 BTU वाला मिल जाएगा 50,000 रुपये का, 13,500 वाला 55,000 रुपये का मिल जाएगा। ये आगे हमारे पास 14,000 BTU वाला मिल जाएगा। अच्छा, इसके ना थोड़ा सा रिव्यू के बारे में बताएं कि ये एसी क्योंकि 2-3 माह से तो अभी बिक रहे हैं ना, इस सीजन में भी जी, जो लोग लेके गए हैं उनका रिस्पांस कैसा है? अली भाई ये इसमें हमारे पास ऐसे कस्टमर भी हैं जो 5-5, 6-6 पीस भी लेके गए हुए हैं। बार बार रिपीट कस्टमर भी आया इसका। जी बिल्कुल। क्योंकि असल में ज़्यादा भी होता है कि जब कोई नई चीज़ आती है उसको अडोप्ट करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। जी बिल्कुल। लोग पुराने स्प्लिट की तरफ ही ज़्यादा जाते हैं, तो इसलिए मैंने पूछा कि लोगों का रिस्पांस कैसा रहा। अली भाई एसी जो है ना, अगर आप रूम साइज के हिसाब से लगाते हैं ना तो एसी वहाँ पे प्रॉपर वर्क करता है। जो लोग रूम साइज के हिसाब से लगाते हैं वहाँ पे प्रॉपर वर्क करता है, वो जो है ज़्यादा पीस लेके गए हैं। और जो बड़े रूम में लगा देंगे फिर एसी का ज़ाहिर बात है वहाँ पे। और ये 1.25 टन में है? जी, ये 1.25 टन में। इसकी क्या प्राइस मिलेगी? इसमें हमारे पास 65,000 रुपये रेट मिल जाएगा और इसमें हमारे पास हीट एंड कूल वाला मॉडल है वो भी मिल जाएगा आपको। इसमें 110 वाले भी मिल जाएंगे यूज के अंदर। हाँ जी, और ये इसमें हमारे पास 220 वाला कन्वर्टेड मिल जाएगा। ये ओरिजिनल 220 पे नहीं होता, ये यहाँ पे पाकिस्तान में कन्वर्ट किया हुआ है। कन्वर्ट किया भी लगाया हुआ है। कन्वर्ट किया हुआ है। अच्छा, इस तरफ आए, यहाँ पे इनके राब्ता नंबर आप देख लें जनाब। इनकी ब्रांचेज हैं जनाब मुख्तलिफ सिटीज़ में, लाहौर में, फैसलाबाद में, कराची, इस्लामाबाद, मुल्तान और जनाब सियालकोट के अंदर इनकी ब्रांचेज हैं। अब इनकी ब्रांचेज के ऊपर जाके ये सारा स्टॉक आपको हर जगह से मिलेगा। विजिट करके भी ले सकते हैं और कैश ऑन डिलीवरी पे भी ले सकते हैं। जी बिल्कुल ऐसे। मतलब कि पहले अपने घर मंगवाएं फिर पेमेंट करें। जी बिल्कुल। अच्छा, इनके चिलर कूलर के बारे में बता दें जनाब। अली भाई चिलर कूलर में हमारे पास इस वक्त जो रेट स्टार्ट हो रहे हैं 35,000 से। इसमें हमारे पास डिफरेंट साइज हैं, डिफरेंट मॉडल हैं। तो ये हमारे पास मीडियम साइज है, इसके अलावा ये जो है ये भी मीडियम साइज है। तो इसमें हमारे पास डिफरेंट कलर मिल जाते हैं, डिफरेंट मॉडल भी मिल जाते हैं, डिफरेंट टच पैनल के साथ हैं और बहुत ही डिसेंट से लगते हैं पड़े हुए। तो इनकी भी बहुत ज्यादा डिमांड है, बहुत ज्यादा। तो इसमें इस वक्त हमने सेल लगाई हुई है इनके ऊपर। जो इस वक्त जो पहले 42,000 रुपये का मिल रहा था वो हम इस वक्त दे रहे हैं सिर्फ और सिर्फ 37,000 रुपये का। 5,000 रुपये सस्ता। और इसके बाद जैसे ये वाला मॉडल है ये हम पहले दे रहे थे 48,500 रुपये का और ये इस वक्त हम दे रहे हैं 43,500 रुपये का। ठीक हो और इसके अलावा ये वाला मॉडल है ये 65,000 रुपये का था, तो ये इस वक्त हम दे रहे हैं 62,000 रुपये का। और ये वाला जो मॉडल है ये हम 65,000 रुपये का दे रहे थे, तो ये हम इस वक्त दे रहे हैं 58,000 रुपये का। 58,000 रुपये का। अच्छा, एक दफ़ा ना एड्रेस समझाइएगा जहाँ पे हम खड़े हुए हैं। यहाँ लाहौर जोहर टाउन जीवन मार्केट अलाइड बैंक के साथ है, नीले रंग का शाहिद प्लाजा, इसके अंदर ग्राउंड फ्लोर पे 11 नंबर शॉप है 7 स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स के नाम से। यहाँ पे आप फिजिकली विजिट करके भी ले सकते हैं। ठीक है व्यूअर्स, आप जब चाहे इनके साथ राब्ते में आए, कैश ऑन डिलीवरी है इनकी, ये डिलीवरी चार्जेस एडवांस लेते हैं। उसके अलावा जो है ये आप घर बैठे मंगवा सकते हैं। एक चीज़ मैं और यहाँ पे क्लियर करता चलूँ, मैं बड़ी पोस्टें भी लगा चुका हूँ, बड़ा कुछ बता भी चुका हूँ कि मेरा भाई जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं ये हो गए, इसके अलावा और बहुत से लोग हैं या हम लोग जो इनकी वीडियोस बनाने आते हैं, हम लोग 3,000 या 5,000 या 8,000 के एसी कोई नहीं बेच रहे। बिल्कुल। कोई आपके पास 8,000 वाला एसी है? नहीं भाई, नहीं है ना। नहीं बिल्कुल। डिलीवरी चार्जेस 5-7,000 होते हैं। जी, डिलीवरी चार्जेस होते हैं। ठीक है। अब कुछ फ्रॉडिये इन्हीं की वीडियो उठा के उनको री एडिट करके या हमारा चेहरा दिखा के आप लोगों को लूटते हैं। उनसे बचें, उनको पैसे ना भेजें। उससे होता क्या है कि आप लोग ऑनलाइन ख़रीदारी पे एतमाद करना छोड़ जाते हैं। तो मेहरबानी करें, अपने भी पैसे ज़ाया ना करें और दूसरों को भी इस फ्रॉड से बचाएं। मज़ीद इस तरह की वीडियोज़ के लिए अपने इस चैनल के साथ जुड़े रहें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो के साथ, अब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।